Yes, recording has started. Now we can start the session. Still students are joining. Yes, good evening, Nitesh. Yes, is it the screen visible to everyone? Screen visible, yes. Thank you, Manali. Yes, question number 8 we'll do first. I think so, question number 8 was for homework, right? So, aap logon ne try kiya ise. Aman, Naman and Kamal can do a piece of work in 6 hours. Aman and Naman can do the same work in 8 hours. Naman and Kamal can do the same work in 12 hours. In how many times will Aman and Kamal do the same work? Today we have a less number of attendance. See, question says what? Okay. Okay, let me explain. Aap mein se kisi ne kiya hai question number 8? Anyone? Question number 8? Aman, Naman and Kamal can do a piece of work in 6 hours. Aman and Naman can do the same work in 8 hours. Naman and Kamal can do the same work in 12 hours. So in how many hours will Aman and Kamal do the same work? Ye hame find karna hai. Okay, students, see, pay attention. What we have, see, yahan par teen equation hai, Aman. Aman plus Naman plus Kamal. 6 days mein kare toh unka one day work kya hoga? 1 by 6. Then we have information, Aman plus Naman can do the same work in 8 hours. Then Aman and Naman can do the same work in 8 hours. So this will be 1 by 8. And Naman plus Kamal, that would be 1 by 12. One day work nikala. Hame find kya karna should, in how many hours Aman plus Kamal कर सकते हैं, यह हमें find करना है, कितने time में, तो आपको Aman plus Kamal निकालना है students, yes or no, तो पहले हम लोग क्या करेंगे, देखो, this is equation number 1, this is equation number 2, and this is equation number 3, yes or no, so equation 1 में से, मैं subtract करता हूँ equation 2 को, तो इक्वेशन 1 क्या है स्टूडेंट्स अमन प्लस नमन प्लस कमल सबट्रैक्ट अमन प्लस नमन प्लस कमल में से अगर अमन प्लस नमन गया तो स्टूडेंट्स आपको कौन मिलेगा कमल मिलेगा तो यहां पर आपका हो जाएगा कमल अमन प्लस नमन प्लस कमल कितना है 1/6 माइनस 1/8 Wait a minute, friend. Mm-hmm.
Okay, next. Okay, now see, when you do this calculation, Kamal would be kitna hoga? 8 1s are 8 minus 6 1s are 6 divide 8 into 6. So 8 minus 6 would be 2 upon 8 6 are 48, right? So this would be what, 1 by 24. Is this clear, everyone? So Kamal ka one day work kya hoga students, 1 upon 24, matlab Kamal 24 hours mein kaam karega, akela karega. To hame kiska join, Kamal ka to hame mil gaya, abhi hame Amal ka chahiye. Aman kaise milega students? Equation number 1 mein se 3 ko minus kar do. Equation 1 kya hai? Aman plus Naman plus Kamal minus Naman plus Kamal. अब देखो, अमन प्लस नमन प्लस कमल में से अगर नमन प्लस कमल माइनस हो जाता है तो आपको बचेगा कौन? अमन. तो ये 1/6 में से 1/12 माइनस हो गया. सो व्हाट इज गोइंग टू बिकम? 12 1 जा 12 माइनस 6 1 जा 6 12 6 जा 72. सो 6 अपॉन 72 व्हिच इज गोइंग टू बी व्हाट? 1 अपॉन 12. यस और नो? यस. अब दोनों, अब आपको अमन भी पता चल गया, आपको कमल भी पता है, तो खाली यहां पर भर दो. व्हाट इज अमल वैल्यू? 1 प्लस 1 अपॉन 24. एलसीएम कितना होगा? 24 मल्टीप्लाई बाय 2 करो, यहां पर भी मल्टीप्लाई बाय 2 होगा. तो 2 1 जा 2 प्लस 1 डिवाइड बाय 24, ये कितना होगा? 3 अपॉन 24 व्हिच इज गोइंग टू बी 1/8. मतलब कितने आवर्स में करेंगे वो लोग? 8 आवर्स. राइट डाउन दिस. Clear this. Yes, why did we multiply by 2? Because यहाँ पर 24 था और यहाँ पर 12 था, तो अगर मुझे base अगर equal करना है तो ये 12 को मैं 2 से multiply करूँगा तो ही तो मुझे यहाँ पर 24 मिलेगा. Clear? तो अगर आपका rule क्या है, अगर आप जिस number से नीचे multiply करते हो उसी number से आपको ऊपर भी करना होता है. Please do remember this. Hope this clear everyone. नेक्स्ट देखते हैं. ओके, क्वेश्चन नंबर 10 जो होमवर्क के लिए दिया था वो ट्राई करो. क्वेश्चन नंबर 10 वाज फॉर होमवर्क. सी, यस, ट्राई दिस. Try this, student.
Okay, now students, pay attention. See, just let me see, look at the question level. See, 6 men and 6 women. Okay, Rutuja saying 7. Okay, we'll check it out now. Rutuja, please pay attention. See, yahan par kya kya diya hai, pehle check karo. We have 6 men. We have first what? 6 men plus 6 women can complete a piece of work in 6 days. So, inka one day work kya hoga, students? 1/6. Is this clear, everyone? In how many days can 15 men alone, ये हमें find करना है, मतलब हमें main का find कर, तो हमें सबको main में convert करना पड़ेगा, और आगे की information क्या दिया, if 9 women can complete work in what, 10 days, ये मेरे पास information है. अब देखो students, ये equation में कितने women है, यहाँ पर 6 women है, यहाँ पर कितने women है, 9 women है, तो मैं क्या करूँगा, ये 9 women को 6 women में convert करता हूँ, ताकि मैं यहाँ का value यहाँ पर put कर सकता हूँ. तो 9 women 10 days में करेंगे students, तो 9 women का one day work क्या होगा, 1/10. Is this clear everyone? 9 women का one day work हो गया 1/10, तो 1 woman का क्या होगा, 1/10 into ये 9 यहाँ पर आके divide हो जाएगा. Is this clear everyone? तो by default 1 woman का क्या हो जाएगा, 1 woman का one day work 1/90 days, मतलब yes. अब मुझे यहां पर कितने वुमेन है स्टूडेंट, यहां पर कितने वुमेन है, 6 वुमेन, तो इसे यहां पर मल्टीप्लाई बाय 6 से करो, तो रूल क्या कहता है, फिर यहां पर भी करना होगा, तो ये कितना हो जाएंगे, 1/15. तो आपको क्लियर हो गया कि 6 वुमेन का कितना वैल्यू है, 1/15, यहां पर भर दो, तो 6 मेन प्लस 1/15 व्हिच इज इक्वल टू 1/6, तो 6 मेन which is equal to 1/6 minus 1/15. 15 ones are 15 minus 6 ones are 6, 15 6 are 90. Ye ho jayega students 9/90 which is equal to 1/10. It means students what? Ki 6 aadmi ko 6 men required how many days? 10 days. To apna question kya hai? Ki agar 6 aadmi ko 10 din lag rahe hai, to 15 aadmi ko kitne lagenge? To kya kaise karoge? 6 into 10 divide by 50, तो कितना हो जाएगा, 4, option number none of this, write down this, clear हो गया आप लोगों को ये,
Okay, clear this everyone. Okay. Is this clear all? Chalo, great. Great. Thank you, students. Thank you. Okay. Okay. Now we'll see students' questions on time and work. Pipes and systems. Please pay attention. Pipes and systems. There were only two questions for homework, right, students? Okay, thank you, Praneet. Okay, now students, see, यहाँ पर हमें same question है, यहाँ पर हमें कुछ करना नहीं, यही same questions आपको exam में पूछे जाते हैं. Pipes and systems का मतलब, देखो, understand what do you mean by systems? Systems का मतलब होता है tank. Yes. And सबके घर में pipe and tanks होते हैं. Suppose ये आपका tank है, और यहाँ पर suppose pipe है, और एक pipe suppose यहाँ पर है. ये कॉन्सेप्ट को समझ, यहाँ पर एक पाइप है, इसे हम लोग कहते हैं इनलेट और इसे हम लोग कहेंगे आउटलेट. क्लियर? इनलेट क्या करता है? इनलेट विच ब्रिंग्स द वाटर इनसाइड. व्हाट आउटलेट डज? आउटलेट थ्रो द वाटर आउटसाइड. क्लियर? तो इनलेट काम क्या करता है? इनलेट क्या करता है? इनलेट पानी अंदर लेता है और वो टैंक को भरने का काम करता है. जब ये क्लोज्ड होगा आउटलेट, तो ये टैंक भरेगा. अब समझो टैंक भरा है और आपको टैंक को खाली करना है, तो आप क्या करोगे? आउटलेट को ओपन करोगे. ये नॉर्मल प्रोसेस है. फिर टैंक खाली होते जाएगा. इज दिस क्लियर? अब क्वेश्चन क्या है कि टैंक भरा हुआ है और आपने आउटलेट को ओपन किया, तो कितने समय में खाली करेगा? नॉर्मली व्हेन इट कम्स टू टाइम एंड वर्क, तो जहां पर क्वेश्चंस होते हैं नंबर ऑफ डेज पे, जब ये पानी भरने का समय होता है इस पे क्वेश्चंस रहेंगे, तो आपको आवर्स या कितने मिनट में भरेगा वो होगा, डेज में नहीं होगा. प्लीज रिमेंबर दिस. होप दिस क्लियर एवरीवन. तो ये इनलेट है, ये आउटलेट है. इस पे ये एक बार के लिए क्वेश्चन आया तो आता, नहीं तो नहीं भी आता है. कभी कभी स्टूडेंट्स यहां पर ये इसको हम लोग ए बोल देते हैं. कभी कभी दो आउटलेट भी होते हैं, दो इनलेट भी रहेंगे, जिसको हम लोग बी बोलेंगे. तो ये दोनों क्या करते हैं? पानी को अंदर लेते हैं, और ये वाला क्या करता है? पानी को खाली करता है. खाली करना मतलब वो क्या करेगा? माइनस. और ये क्या करेगा? प्लस. ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया आप लोगों को? यस और नो? चलो ग्रेट. ओके, नाउ स्टूडेंट्स, क्वेश्चन क्या है? देखो, पहला क्वेश्चन देख लीजिए. ए पाइप कैन फिल ए सिस्टर्न, सिस्टर्न मतलब टैंक, इन 6 आवर्स. मतलब ए पाइप मतलब ए इनलेट पकड़ लीजिए, वो एक सिस्टर्न को 6 घंटे में भरता है. Due to a leak in its bottom, it is filled in 7 hours. When the system is full,
cistern is full, in how much time will it be emptied by the leak? देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है. क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट्स, एक पाइप एक टैंक को 6 घंटे में फिल करता है, बट बॉटम में एक लीक होता है. वो लीक के वजह से जहां पर वो 6 घंटे में भरना चाहिए था वहां पर वो कितने घंटे भरता है, 7 आवर्स, मतलब 1 घंटा उसको ज्यादा लगता है. जब वो टैंक कंप्लीटली फुल हो जाता है तो कितने समय में वो लीक वो टैंक को खाली करेगा, क्योंकि वो खाली ही रहे, मतलब वो लीक बॉटम में वहां पर होल होता है, वो होल को कवर नहीं किया जाता है. जब पानी जब कंप्लीटली टैंक भर गया है 7 घंटे में, अब नल आपने नल बंद कर दिया, लेकिन बॉटम में लीक होने की वजह से ऑब्वियसली पानी उसमें से क्या होता रहेगा, बहते रहेगा. अब ये पूछा है कि वो कितने समय में उसको खाली करेगा. इज दिस क्लियर एवरीवन? यस. अब देखो कैसे करोगे. देखो, अ कैपेसिटी ऑफ अ टैंक एक चीज हमेशा ध्यान में रखना है, एक काम कर रहा है फील करने का और बॉटम वाला लीक वाला काम कर रहा है खाली करने का. लीक के वजह से स्टूडेंट हो क्या रहा है कि इसको 1 घंटे का लेट हो रहा है, मतलब जो काम 6 मतलब 1 ये 6 आवर दिया तो 1 आवर में कितना होगा, 1/6, और ड्यू टू लीक वो जो 6 घंटे में होने वाला था वो कितने घंटे में हो रहा है, 7 घंटे में. और हमें पूछा है क्या है, खाली करोगे, एम्प्टीड माइनस, मतलब इसको माइनस कर दो, बस ये आपका हो गया सॉल्यूशन. 7 1s are 7, -6 1s are 6, 7 6s are 42. तो 1/42 मतलब स्टूडेंट्स क्या हो गया कि जो भरा हुआ टैंक वो लीक कितने समय में खाली करेगा, 42 आवर्स में. राइट डाउन, दैट्स इट. Write down this. Is clear this everyone? सेकेंड क्वेश्चन ले लो. थ्री पाइप्स ए बी एंड सी कैन फिल अ सिस्टर्न इन 6 आवर्स. देखो तीन पाइप है वो सिस्टम को 6 घंटे में फिल कर रहे हैं. आफ्टर वर्किंग टूगेदर फॉर 2 आवर्स सी इज क्लोज and A and B fill the cistern
in 8 hours. In 8 hours. Then find the time in which the system can be filled by pipe C. स्टूडेंट देखो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है. क्वेश्चन क्या आप कह रहा है कि तीन पाइप है, थ्री पाइप्स ए बी सी कैन फिल अ टैंक सिस्टम इन हाउ मेनी आवर्स, सिक्स आवर्स. तो देखो स्टूडेंट्स, अगर तीन पाइप ए प्लस बी प्लस सिक्स आवर्स में भरते तो एक आवर में कितना होगा स्टूडेंट्स, वन बाय सिक्स. ये आपको पता है, जहां पर हम लोग वन डे का निकालते थे यहां पर हमें एक घंटे का निकालना है, वन बाय सिक्स आवर्स. अब हमें क्या बोला है, आफ्टर वर्किंग टुगेदर फॉर टू आवर्स, मतलब तीनों ने कितने घंटे तक काम किया है स्टूडेंट्स, टू आवर्स तक. तो यहां पर मल्टीप्लाई बाय टू कर दो तो ये दो घंटे का मिल जाएगा, वन बाय थ्री. ये क्या हो गया स्टूडेंट्स, फॉर टू आवर्स का मिल गया. क्लियर यहां तक. अब दो घंटे काम करने के बाद सी क्लोज होता है, मतलब सी वहीं पर रुक गया. अब ये जो पार्ट है ए एंड बी फील द सिस्टम इन एट आवर्स, ओके. लेकिन आपको ये तो पता होना चाहिए कि ए एंड बी अगर वो आठ घंटे में फील करे तो उनको भरने के लिए कितना पार्ट बचा है. तो कैसे निकालोगे रिमेनिंग पार्ट, कैसे निकालोगे रिमेनिंग पार्ट, मैंने बताया था वन माइनस वन बाय थ्री, तो ये हो जाएगा टू बाय थ्री. अब इतना ये किन्होंने भर दिया है, इज टू बाय थ्री इज फिल्ड बाय ए प्लस बी इन एट आवर्स. ये हमें क्लियरली बोला है, देखो यहां पर दिया हुआ है एट आवर्स. तो ये दोनों ए प्लस बी पूरे टैंक को कितने में भरेंगे, तो एट इंटू थ्री बाय टू. आपको पता है ये उल्टा हो जाता है यहां पर, और ये रिमेनिंग पार्ट को भर रहे तो पूरे को ऑब्वियसली एट आवर्स ज्यादा लगेगा. सो टू फोर जा तो कितने आवर्स में भर देंगे, ट्वेल्व आवर्स में. ये ध्यान में रख लीजिए. क्लियर एवरीवन दिस. तो अभी हमें ये पूछा है देन फाइंड टाइम इन विच सिस्टम कैन बी फिल्ड बाय पाइप सी. तो हमें ये फाइंड करना है कि सी को कितना समय जाएगा ये फिल करने के लिए. कैसे फाइंड करोगे सी का, कैसे निकालोगे स्टूडेंट, ए प्लस बी प्लस सी उसमें से माइनस करो ए प्लस बी. ए प्लस बी प्लस सी कितना है स्टूडेंट्स, ए प्लस बी प्लस बी वन बाय सिक्स, माइनस ए प्लस बी कितना आया ट्वेल्व आवर्स, उसको वन डे कर दो वन बाय ट्वेल्व. बस सो ट्वेल्व माइनस सिक्स डिवाइड ट्वेल्व इंटू सिक्स, तो सिक्स अपॉन ट्वेल्व इंटू सिक्स, सिक्स सिक्स गया, आंसर आया वन बाय ट्वेल्व. तो कितने समय में सी अकेला भरेगा, ट्वेल्व आवर्स में. राइट डाउन दिस. क्लियर दिस. Clear everyone? Okay.
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं. What is next question, students? एक क्वेश्चन ऐसा है, सपोज यहां पर एक टैंक है, ये टैंक है, टू टैप्स ए एंड बी. यहां पर देखो दो टैप्स है, सपोज यहां पर ये एक टैप है जो पानी अंदर ला रहा है, ये टैप नंबर ए है, और यहां पर दूसरा एक टैप पकड़ लीजिए, पानी अंदर ला रहा है, ये टैप नंबर बी है. ए पानी अंदर लाके 25 मिनट्स में टैंक को फिल करता है, और ये 30 मिनट्स में बी. क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट्स, ए सिस्टम कैन बी फिल्ड बाय टू टैप्स ए एंड बी इन 25 मिनट्स एंड 30 मिनट्स रिस्पेक्टिवली, कैन बी एम्प्टीड बाय अ थर्ड इन 15 मिनट्स. यहां पर समझो तीसरा पाइप है जो नीचे है, और वो पानी बाहर लेने का काम कर रहा है, और इसका नाम मैंने सी दिया है, और वो टैंक को खाली कर रहा है 15 मिनट्स में. अब क्वेश्चन पूछा है कि अगर आपने तीनों को ओपन कर दिया, इफ ऑल द टैप्स आर टर्न्ड ऑन एट द सेम मोमेंट, व्हाट पार्ट ऑफ द सिस्टम विल रिमेन अनफील्ड एट द एंड ऑफ द 100 मिनट्स. तो देखो अब यहां पर क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट्स, राइट डाउन द क्वेश्चन. If all the taps are turned on, what part of the system will remain unfilled at the end of 100 minutes. Likho. What part of the system will remain unfilled at the end of 100 minutes? ओके अब देखो स्टूडेंट्स, हमें पूछा क्या है, पहले हमें यह फाइंड करना है कि आप जब तीनों टैब को ओपन करोगे तो कितना पार्ट फील्ड होगा एक मिनट में, पहले हमें वो फाइंड करना है. बिकॉज ये वाला 25 मिनट्स में भर रहा है, ये वाला 30 मिनट्स में भर रहा है, और ये वाला 15 मिनट्स में खाली कर रहा है. तो हम लोग क्या करेंगे स्टूडेंट, देखो हमारे पास क्या क्या ऑप्शन है. एक मिनट में 1/25 भरेगा, एक मिनट में 1/30 और -1/15 होगा, क्योंकि माइनस क्यों, क्योंकि वो खाली कर रहा है. अब मुझे बताइए स्टूडेंट, इसका एलसीएम क्या होगा, 25, 30, 15 का एलसीएम क्या होगा फास्ट. नहीं स्वाति, ये आपने मुझे बताई एससीएफ, मुझे एलसीएम चाहिए. एलसीएम का मतलब स्वाति ये होता है कि एलसीएम इज यस, देखो 150, वेरी गुड प्रतीक्षा, ये हो गया आपका एलसीएम. एलसीएम आपके नंबर से ज्यादा होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए, कम नहीं होना चाहिए. तो 150 गेट के लिए मुझे, मैं यहां पर 6 से मल्टीप्लाई करूंगा, ऊपर भी 6 से होगा, यहां पर मैं 5 से करूंगा, ऊपर भी 5 से करना होगा, और यहां पर मैं 10 से करूंगा तो ऊपर भी 10 से होगा, तभी तो मुझे नीचे 150 मिलेगा. और देखो यहां पर 6 और 5 11 माइनस 10 मतलब ये हो गया 1/50, मतलब स्टूडेंट्स वो 1 मिनट में कितना पार्ट फिल करेगा, 150th पार्ट वो 1 मिनट में फिल करेगा, क्योंकि ऊपर 1 आया है, तो वह 1 मिनट का ना, 1 मतलब क्या, 1/150 मतलब क्या है,
वो 1 मिनट में, और 150 मतलब क्या है, कंप्लीट है, तो वो 1 मिनट में 150th पार्ट फील्ड इन 1 मिनट। तो हमें क्या पूछा है, व्हाट पार्ट ऑफ द सिस्टम विल रिमेन अनफील्ड एट द एंड ऑफ द 100 मिनट्स। तो 100 एट जब 100 मिनट खत्म होने को आते हैं या खत्म होते हैं तो कितना पार्ट अनफील्ड रहेगा। 1 मिनट में इतना पार्ट फील्ड हो रहा है तो 100 मिनट्स में कितना फील्ड होगा या कितना बचेगा, वो मैं आपको निकालना है। तो आप लोग क्या करोगे, अब पूरा टाइम को मैं 1 पकड़ता हूं, 1 में से मैंने 100 मिनट्स में आपको निकालना है, इनटू 1 मिनट में कितना फील्ड हो रहा है, 1/150। ये क्लियर हो गया आप लोगों को, 0 0 निकाल दो, 5 2 5 3 मतलब 1 - 2/3 विच इज इक्वल टू 1/3। राइट डाउन दिस, तो 1/3 ऑफ द टैंक इज अनफील्ड आफ्टर 100 मिनट्स, ये अनफील्ड रहेगा, अनफील्ड। यस क्लियर सबको, ये क्लियर हो गया है। यस, और आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, लेट मी जस्ट एक्सप्लेन यू, आप इसको ऐसे भी कर सकते हो। देखो स्टूडेंट्स, पहले आप लोग 100 मिनट्स जैसे खत्म होते हैं तो कितना भरता है या उसके बाद कितना भरने को रहेगा वो निकालने को बोला है। तो ये मुझे क्या मिला है कि 1 मिनट में 150 भरता है। अगर 1 मिनट में स्टूडेंट देखो, सिंपल प्रोसेस है, अगर 1 मिनट में 1/150 भरेगा तो मुझे बताइए 100 मिनट में कितना भरेगा स्टूडेंट्स, तो 1/150 इंटू 100 कर दो, 0 0 गया, 5 2 10, 5 3 3, तो ये आ गया 2/3, इतना भरेगा। तो कितना अनफील्ड रहेगा, अनफील्ड के लिए क्या करोगे, 1 में से 2/3 माइनस करो, पूरा मतलब 1 है, सो 3 3/-2/3 मतलब 1/3। राइट डाउन दिस, क्लियर एवरीवन दिस। इसमें आपको देखो, इसमें आपको दो क्वेश्चन के आंसर मिल गए, एक ये मिल गया कि एट द एंड ऑफ द 100 मिनट्स कितना फील्ड होगा, तो 2/3 फील्ड होगा, उसके बाद कितना बचा रहेगा एट द 100 मिनट, तो 1/3 बचा रहेगा, तो 1 में से माइनस करना है, हमेशा ध्यान रखो, रिमेनिंग पार्ट हमेशा किस में से माइनस करोगे, 1 में से। क्लियर हो गया सबको ये, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखो ये वाला ट्राई करो, 3 pipes ए बी एंड सी कैन फिल अ टैंक इन 6 minutes, 8 minutes and 12 minutes. The pipe C is closed 6 minutes before. Before the tank is filled. In what time will the tank be full? Question students, kya hai? 3 pipes hai, A, B and C. एक टैंक को फिल करते हैं 6 मिनट, 8 मिनट और 12 मिनट में। लेकिन दूसरा क्या बोला है कि द पाइप सी, जो तीसरा पाइप है, वो 6 मिनट पहले ही
बंद हो जाता है. द पाइप सी इज क्लोज 6 मिनट बिफोर द टैंक इज फिल्ड. मतलब समझो अगर टैंक फिल करने को 10 मिनट लगते हैं तो 6 मिनट पहले मतलब कभी सी बंद हो जाएगा चौथे मिनट पे. क्लियर एवरीवन? इन व्हाट टाइम विल द टैंक बी फुल? करो इफ यू कैन ट्राई दिस, ट्राई करो स्टूडेंट. डीएम नाउ स्टूडेंट्स पे अटेंशन. अब देखो यहां पर क्या दिया है. 3 pipes A, B, C कैन फिल अ टैंक इन 6 मिनट्स 8 मिनट्स एंड 12 मिनट्स. द पाइप सी इज क्लोज 6 मिनट्स बिफोर द टैंक इज क्लोज्ड, टैंक इज फिल्ड. इन व्हाट टाइम विल द टैंक बी फुल? सो हम लोग पकड़ते हैं लेट इट टेक्स टी मिनट्स to completely fill the tank. Clear everyone this? Let it take T minutes to completely fill the tank. So now, 3 pipes A, 6 minutes on the T upon 6, plus B, T upon 8, plus. अब देखो ये जो सी पाइप्स का 12 मिनट्स है 12, लेकिन वो 6 मिनट पहले बंद होता है. मतलब क्या हो जाएगा टी माइनस 6 विच इज इक्वल टू 1. ये ध्यान में रख लीजिए. 1 मैंने क्यों लिखा है? बिकॉज आप कितने भी लोगों को काम करने के लगा लीजिए, तीनों का एडिशन करोगे तो वो एक ही काम करेगा. वन काम, वन वर्क. सो ए प्लस बी प्लस सी विच इज इक्वल टू 1. ये हमेशा ध्यान में रख लीजिए. वॉट इज टी? टी इज नथिंग बट वॉट? Completely, T means T minutes to completely fill the tank. Yes. Yes. Now what we will do, students? अब मुझे बताइए इसका LCM क्या होगा? What is LCM going to be? 24. 24 होगा. तो multiply by 4 करो. यहाँ पर भी 4 से multiply होगा. यहाँ पर 3 से. यहाँ पर भी 3 से. यहाँ पर 2 से. तो ऊपर भी 2 से. What is going to become 4t plus 3t plus 2t minus 12. ये जो divide by 24 आएगा मैं वहां पर ले जाके is equal to 24 कर देता हूं. Hope this clear everyone. तो 4t plus 3t plus 2t would be what? 9t, which is equal to 24 plus 12, जो minus 12 था यहां पर plus, ये हो गया 36. So what is T is equal to 36 by 9, which is equal to 4. Okay. So kitne samay mein students feel ho jayega wo? 4 minutes mein feel ho jayega. Write down this. Clear this everyone?
ओके क्लियर यहां तक सबको स्टूडेंट. चलो नाउ और एक क्वेश्चन करते हैं जो सेम क्वेश्चन है लेकिन टाइम एंड वर्क पे है. देखो क्वेश्चन क्या है स्टूडेंट्स, सी ए कैन कंप्लीट अ प्रोजेक्ट इन 20 डेज. And B in 30 days. उसी प्रोजेक्ट को B 30 डेज में करता और A 20 डेज में. If A and B start working on the project if A and B start working on the project and A quits 10 days before the project is completed. Completed in how many days will the project be completed? Will the project be completed? Chalo, start student, tell me, try this. Any answer, student? See, the same question hai. Kya karoge? Please reply. See, A can complete a project in 20 days and B in 30 days. If A and B start working on the project and A quits 10 days before the work project completed, then how many days will the project be completed? So, project kabhi complete hoga T hours mein, T days mein likh lijiye. Right, the formula kya hai? T upon A का 20 डेज
plus T upon B ka 30 days plus A quits 10 days before. तो मतलब यहां पर C है ही नहीं, तो 10 days before मतलब क्या है, T minus 10 A का, right? Which is equal to 1. बस इतना ही करना था students. अब क्या करोगे, if you want to find LCM, LCM कितना होगा, 60, 20 into 3, 30 into 2, तो ऊपर भी 3 से multiply करो, यहां पर भी 2 से करो, तो ये finally हो जाएगा 3T minus 30 plus 2T which is equal to, यहां पर 60 आ जाएगा, 3T और 2T हो गया 5T, 60 plus 30 हो गया 90, so T is equal to what, 90 upon 5, मतलब कितना होगा answer students, 18, write down this. Clear everyone this? Student, is clear everyone? Now we'll see last question. देखो, last question. Then अपना ये topics complete हो जाएगा. Then I will ask Arya madam to give you assignments today itself. So आप लोग practice करना start कर दीजिए. देखो ये भी क्वेश्चन काफी अच्छा है. 14 मैन एक काम को 18 दिन में कर रहे, 18 डेज में. 15 वुमेन उसी काम को 24 डेज में कर रहे. इफ 14 मैन वर्क फॉर फर्स्ट 3 डेज and 10 women work after that for 3 days, after that for 3 days, find the part of work find the part of work left after that. Okay, try this. Okay, now students pay attention. 14 men work for 18 days. Okay, yahan par kaise karoge student dekho, 14 men 18 days tak kaam kar rahe, please pay attention. Na bahut badhiya question hai, bahut simple hai. 14 men 18 days matlab 14 men ka one day work kya hoga, 1 upon 18.
फर्स्ट 3 डेज तक काम किया है, मल्टीप्लाई बाय 3 करो, मतलब हमें 3 दिन का काम मिलेगा, ये हो गया 1/6, ये हो गया फॉर 3 डेज। यहां तक सबको क्लियर हो गया? मतलब 14 मेन स्टूडेंट 3 दिन में 1/6 काम कर रहे हैं, इतना काम हो गया। आगे दिया है 10 वुमेन वर्क आफ्टर दैट फॉर 3 डेज, 10 वुमेन 3 दिन तक काम कर रही है, हमें दिया हुआ है। तो हम लोग पहले ये देखो यहां पर क्या कर सकते हैं, 15 वुमेन है, उनका 1 डे वर्क 1/24 होगा, राइट। फिर 1 वुमन का कितना होगा, मैंने बताया था आप लोगों को अभी, 15 × 24 हो जाएगा। अब हमें किसके लिए निकालना है, 10 वुमेन के लिए, तो यहां पर मल्टीप्लाई बाय 10 कर दो, यहां पर भी मल्टीप्लाई बाय 10 हो जाएगा, 5 × 2 = 10, 5 × 3 = 15, 2 × 12 = 12, मतलब 10 वुमन का 1 डे वर्क हो जाएगा 1/36, क्लियर एवरीवन। लेकिन 10 वुमेन ने कितने दिन तक काम किया स्टूडेंट, 3 दिन तक, तो यहां पर भाई मल्टीप्लाई बाय 3 करो, तो ये हो जाएगा क्या स्टूडेंट्स, 1/12। इज दिस क्लियर एवरीवन, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया आप लोगों को? अब ये हो जाएगा कि 14 मेन ने 1/6 काम किया है और 10 वुमेन ने कितना काम किया 3 दिन में, 1/12। ओके, तो कितना काम पेंडिंग है, ओके आई विल रिपीट दिस, ओके स्वाति इफ यू वांट आई विल रिपीट, प्लीज पे अटेंशन स्वाति, पूरा रिपीट कर देता हूं, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। सी 14 मेन, यहां पर 14 मेन है, 18 दिन तक काम करेंगे, तो 1 डे का वर्क हो गया 1/18, कितने दिन तक काम किया 14 मेन ने, तो यहां पर 14, यहां पर 14 है, तो मैंने वही पकड़ा है, तो मल्टीप्लाई बाय 3 कर दो, तो ये हो जाएगा 1/6, यहां तक क्लियर हो गया। अब यहां पर देखो स्टूडेंट्स क्या दिया है कि 15 वुमेन कितने दिन तक काम कर रहे हैं, 24 डेज तक, तो 15 वुमेन का 1 डे वर्क क्या होगा बोलो फास्ट, 1/24, तो 1 वुमन का क्या हो जाएगा, 1/24 × 15, 15 यहां पर आके डिवाइड हो जाएगा, ये 1 वुमन का हो गया। लेकिन यहां पर कितने वुमन दिए, 10 वुमन कितने दिन तक काम कर रहे, 3 दिन तक, तो मुझे पहले ये फाइंड करना है कि 10 वुमन ने 3 दिन में कितना काम किया, तो पहले इसको मल्टीप्लाई बाय 10 करो, तो यहां पर भी मल्टीप्लाई बाय 10 होगा, 5 × 2 = 5, 3 × 2 = 12, तो ये हो जाएगा 1/36, मतलब 10 वुमन 1 डे में कितना काम करेंगे, 1/36, या 10 वुमन को कितना दिन जाएगा, 36 डेज। लेकिन अब ये हो गया 1 डे का, मुझे कितने दिन का निकालना है, 3 डेज का, मल्टीप्लाई बाय 3 करो, तो ये हो जाएगा 1/12। Is this clear everyone? अब 14 men plus 10 women मिला के कितना काम कर रहे हैं, 1/6 + 1/12, यहां पर 2 से मल्टीप्लाई करो, यहां पर भी 2 से, तो भी नीचे 12 होगा, ऊपर होगा 2 + 1, 2 × 1 = 2 + 1, मतलब ये हो जाएगा 3/12, which is equal to 1/4, yes। अब ये इतना काम वो लोग कंप्लीट कर रहे हैं, बट हमें पूछा क्या है, फाइंड द पार्ट ऑफ द वर्क लेफ्ट आफ्टर दैट, तो आप लोग क्या करोगे, 1 में से 1 − 4 − करो, विच इज इक्वल टू 3/4, यस, वेरी गुड प्रणीत, रिमेनिंग वर्क इज व्हाट, 3/4। Clear this everyone?
ओके स्टूडेंट्स, सो आज का सेशन हम लोग यही पर एंड करते हैं कि कल आपका सेशन रहेगा करंट अफेयर्स पे. फ्राइडे एंड सैटरडे वुड बी ऑन करंट अफेयर्स. क्लियर? सो दिस इज व्हाट वी हैव कवर्ड एज ऑफ नाउ वाज टाइम एंड वर्क एंड पाइप एंड सिस्टम्स. टुडे इवनिंग, टुडे बाय नाइट यू विल गेट व्हाट ऑल द असाइनमेंट्स बेस्ड ऑन दिस टॉपिक्स. क्लियर स्टूडेंट्स? ओके, वी विल नॉट स्टार्ट विद द न्यू टॉपिक. And that will be start on Monday. Okay, students, then thank you for joining.